Good morning, hello students. I am your teacher from Sanskriti Gurukulam. Students, आज की इंग्लिश की वीडियो में फिल द मिसिंग वोवल लेटर। आप यहाँ पिक्चर्स देख रहे हैं, आपको इन पिक्चर्स को आइडेंटिफाई करना है और फिर आपको देखना है कि ये जो बीच में जो मिसिंग वोवल है यहाँ क्या आएगा, ए आएगा, ई आएगा, आई आएगा, ओ आएगा या यू आएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट पिक्चर में हमको क्या दिख रही है, ये कैट। कैट तो यहाँ क्या आएगा, ये क्या है, कैट। तो हम यहाँ क्या फिल करेंगे, CAT, कैट। कैट की क्या होती है स्पेलिंग, CAT, कैट। तो यहाँ C लिखा है, फिर मिसिंग है लेटर, फिर T लिखा हुआ है, तो यहाँ क्या फिल करेंगे हम, A, CAT, कैट। नेक्स्ट है हमारा बैट। तो बैट की स्पेलिंग क्या होती है, BAT, बैट। तो यहाँ क्या मिसिंग है, A, BAT, बैट। फिर है हमारी मैट। तो मैट में क्या स्पेलिंग लिखेंगे हम, MAT, मैट। तो यहाँ भी क्या मिसिंग है, A। ओके स्टूडेंट्स, फिर नेक्स्ट पिक्चर है हमारी रैट। रैट की स्पेलिंग क्या होती है, RAT, रैट। फिर उसके बाद है कार, CAR, कार। ओके स्टूडेंट्स, तो इसी तरीके से आपको पिक्चर्स को आइडेंटिफाई करना है और फिर स्पेलिंग्स का भी ध्यान रखना है कि इस स्पेलिंग्स में कौन सा वोवल लेटर आएगा, A, E, I, O, U, कौन सा आएगा। तो इन सब में क्या आया है, A। कौन सा साउंड आया है, A। CAT, कैट, BAT, बैट, MAT, मैट, RAT, रैट, CAR, कार। ओके स्टूडेंट्स, तो इसी तरीके से आपको आपकी क्लास वर्क कॉपी में मिसिंग वोवल लेटर्स को फिल करना है। ओके स्टूडेंट्स, तो चलिए अब मैं आपको आपकी कॉपी दिखाती हूँ। ये देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर सभी जगह ए मिस है, कैट, बैट, मैट, रैट और कार में। ओके स्टूडेंट्स, तो हमने यहाँ पर क्या फिल किया, साउंड वर्ड ए साउंड वर्ड करके फिल किया, तो क्या बन गया, जो वर्ड था 3 लेटर वो कंप्लीट हो गया, CAT, कैट, BAT, बैट, MAT, मैट, RAT, रैट, CAR, कार। ओके स्टूडेंट्स, तो इसी तरीके से आपको आपकी क्लास वर्क कॉपी में करना है। मेरी कॉपी में पिक्चर्स नहीं बने हुए हैं, बट मैंने बोर्ड पे आपको पिक्चर्स के साथ कराया हुआ है, तो आपको पिक्चर्स के साथ करना है। ओके स्टूडेंट्स, थैंक यू, स्टे होम, स्टे सेफ।